ଓଡ଼ିଶାକୁ ପୁଣି ଫେରିଛି ନାଇଟ୍ କର୍ଫ୍ୟୁ। ଆଜିଠାରୁ ରାତି 9ଟାରୁ ସକାଳ 5ଟା ଯାଏଁ ନାଇଟ୍ କର୍ଫ୍ୟୁ ଲାଗୁ ହୋଇଛି। ଏହି କଟକଣା ଫେବୃଆରୀ ପହିଲା ଯାଏଁ ବଳବତ୍ତର ରହିବ। ସେପଟେ ରାଜ୍ୟରେ ବଢ଼ୁଥିବା କରୋନା ସଂକ୍ରମଣକୁ ଦୃଷ୍ଟିରେ ରଖି ଦ୍ୱାଦଶ ଶ୍ରେଣୀ ଯାଏଁ ସ୍କୁଲ କଲେଜ ବନ୍ଦ ରହିଛି। ପୂର୍ବପରି ପୁଣି ଅନ୍ଲାଇନ୍ରେ ପାଠପଢ଼ା ପାଇଁ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଯାଇଛି। ଏହା ସହିତ ଯେଉଁ ସ୍ଥାନରୁ ଅଧିକ ସଂକ୍ରମିତ ଚିହ୍ନଟ ହେଉଛନ୍ତି ସେହି ସ୍ଥାନକୁ ମାଇକ୍ରୋ କଣ୍ଟେନମେଣ୍ଟ ଜୋନ୍ ଘୋଷଣା କରାଯାଉଛି। ଗତକାଲି ନୟାପଲ୍ଲୀ ଓ ଭୀମପୁରରେ ଗୋଟିଏ ଲେଖାଏଁ ଏବଂ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ବିହାରରେ ଦୁଇଟି ସ୍ଥାନକୁ କରାଯାଇଛି କଣ୍ଟେନମେଣ୍ଟ ଜୋନ୍। ରାଜ୍ୟରେ କରୋନା ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିଥିବା ବେଳେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ମହାନଗର ନିଗମ ଅଞ୍ଚଳରେ ବି ପଜିଟିଭ୍ ସଂଖ୍ୟା ବୃଦ୍ଧି ପାଇଛି। ଏହାକୁ ଦୃଷ୍ଟିରେ ରଖି ଭୁବନେଶ୍ୱର ବିମାନ ବନ୍ଦର ପାଇଁ ଗାଇଡ୍ଲାଇନ୍ ଜାରି କରିଛି ବିଏମ୍ସି। ବିମାନରେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆସୁଥିବା ସମସ୍ତ ଯାତ୍ରୀଙ୍କର ଆର୍ଟିପିସିଆର୍ ଟେଷ୍ଟ କରାଯିବ ବୋଲି ବିଏମ୍ସି ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଇଛି। ଏହି ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଆଜିଠାରୁ ଲାଗୁ ହେବ। ବିଏମ୍ସି ପକ୍ଷରୁ ବିମାନ ବନ୍ଦରରେ ଯାତ୍ରୀଙ୍କ ଆର୍ଟିପିସିଆର୍ ଟେଷ୍ଟ ପାଇଁ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯିବ। ଏହି ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଅନୁଯାୟୀ ବିମାନ ଯାତ୍ରୀଙ୍କ ପାଇଁ ଆର୍ଟିପିସିଆର୍ ଟେଷ୍ଟ ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ। ଯାତ୍ରୀମାନେ ଡବଲ ଡୋଜ୍ ଟିକା ନେଇଥିଲେ ବା ନେଗେଟିଭ୍ ରିପୋର୍ଟ ଥିଲେ ବି ସେମାନଙ୍କର ଆର୍ଟିପିସିଆର୍ ଟେଷ୍ଟ କରାଯିବ। ରିପୋର୍ଟ ଆସିବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାତ୍ରୀମାନେ ହୋମ୍ ଆଇସୋଲେସନ୍ରେ ରହିବେ। ଯଦି ରିପୋର୍ଟ ପଜିଟିଭ୍ ଆସେ ତାହେଲେ ପ୍ରୋଟୋକଲ୍ ଅନୁଯାୟୀ ପରବର୍ତ୍ତୀ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯିବ। ବିଏମ୍ସି ଅଞ୍ଚଳରେ ମୋଟ 14ଟି ସ୍ଥାନକୁ କଣ୍ଟେନମେଣ୍ଟ ଜୋନ୍ ଭାବରେ ଘୋଷଣା କରାଯାଇଛି। ରାଜ୍ୟରେ କାୟା ବିସ୍ତାର କରୁଛି କରୋନାର ନୂଆ ଭାରିଏଣ୍ଟ ଓମିକ୍ରନ୍। ଦେଶ ତଥା ଦେଶ ବାହାରେ ଆହୁରି ନୂଆ ନୂଆ ଭାରିଏଣ୍ଟ ଲୋକଙ୍କୁ ଚମକାଉଥିବା ବେଳେ ଓମିକ୍ରନ୍ କିନ୍ତୁ ଏତେଟା ଘାତକ ନହୋଇନଥିଲା। ତେବେ ରାଜ୍ୟରେ ଓମିକ୍ରନ୍ ଆକ୍ରାନ୍ତ ସଂଖ୍ୟା 100ରୁ ବି କମ୍ ଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଜଣଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ବିଭାଗ ପ୍ରଶାସନର ଚିନ୍ତା ବଢ଼ାଇଛି। ମୃତକ ହେଉଛନ୍ତି ବଲାଙ୍ଗୀର ଜିଲ୍ଲା ଆଗଲପୁର ଅଞ୍ଚଳର ବ୍ୟକ୍ତି। ବୁର୍ଲାରେ ଚିକିତ୍ସାଧୀନ ଅବସ୍ଥାରେ ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିଛି। ତାଙ୍କର ଜିନମ୍ ସିକ୍ୱେନ୍ସି ପାଇଁ ପଠାଯାଇଥିଲା। ରିପୋର୍ଟ ଆସିବା ପୂର୍ବରୁ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିଥିଲା। ଏବେ ଜିନମ୍ ସିକ୍ୱେନ୍ସି ରିପୋର୍ଟ ପଜିଟିଭ୍ ଆସିବା ପରେ ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ଓମିକ୍ରନ୍ ଜନିତ ବୋଲି ସ୍ୱଷ୍ଟ ହୋଇଥିଲା। ତେବେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ହେଉଛି ମୃତକଙ୍କ ଦାହ ସଂସ୍କାର ବେଳେ ତାଙ୍କ ସଂସ୍ପର୍ଶରେ ଆସିଥିବା ସବୁ ସ୍ଥାନୀୟ ବାସିନ୍ଦା ଓ ସମ୍ପର୍କୀୟ ଏବଂ ପ୍ରଶାସନ ପକ୍ଷରୁ ସେମାନଙ୍କର ଟ୍ରେସିଂ ଆଉ ଟେଷ୍ଟିଂ କରାଯାଉଛି। ଡରାଉଛି କରୋନାର ନୂଆ ଭେରିଏଣ୍ଟ ଓମିକ୍ରନ୍। ତୀବ୍ର ଗତିରେ ରାଜ୍ୟରେ ସମସ୍ତ ଜିଲ୍ଲାକୁ ବ୍ୟାପି ସାରିଛି ଓମିକ୍ରନ୍। ପ୍ରାୟ ସବୁ ଜିଲ୍ଲାରେ ଓମିକ୍ରନ୍ ନିଜ ଉପସ୍ଥିତି ଦେଖାଇବା ଆରମ୍ଭ କରିସାରିଛି। ଯେଉଁ ରୋଗୀ କୋଭିଡ୍ ପଜିଟିଭ୍ ହେଉଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଅଧିକାଂଶ ଦେହରେ ଓମିକ୍ରନ୍ ଭେରିଏଣ୍ଟ ଚିହ୍ନଟ ହେଉଛି। ଏହାକୁ ଦେଖି ସଂକ୍ରମଣ ଆଗକୁ ଆହୁରି ବଢ଼ିବ ବୋଲି ଆଶଙ୍କା କରାଯାଉଛି। ଅଲଗା ରାଜ୍ୟ ଭଳି ଆମ ରାଜ୍ୟରେ ବି ଦ୍ରୁତ ଗତିରେ ବଢ଼ୁଛି ସଂକ୍ରମଣ। ଆଶ୍ୱସ୍ତର କଥା, ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ଆମ ରାଜ୍ୟରେ ଗୁରୁତର ରୋଗୀ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇନାହାନ୍ତି। ଆଗକୁ ସ୍ଥିତି ଅସମ୍ଭାଳ ହେବା ପୂର୍ବରୁ ସରକାରଙ୍କ ପକ୍ଷରୁ ସବୁ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଉଛି ବୋଲି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ସୂଚନା ଦିଆଯାଇଛି। ତେବେ ଟିକାକରଣକୁ ଜୋରଦାର କରିବା ସହ ସର୍ଭେଲାନ୍ସ ମଧ୍ୟ ଜାରି ରହିଛି। ଖୋର୍ଦ୍ଧା, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼, ସମ୍ବଲପୁର ଓ ବାଲେଶ୍ୱର ଆଦି ଜିଲ୍ଲାରେ ସଂକ୍ରମଣର ହାର ଅଧିକ ରହୁଛି। ତେବେ ସେ ସବୁ ଜିଲ୍ଲା ଉପରେ ସରକାରଙ୍କ ନଜର ରହିଥିବା କହିଛି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ବିଭାଗ। ସଂକ୍ରମଣ ବଢ଼ିବା ସହ ରାଜ୍ୟରେ ଟିକାକରଣକୁ ମଧ୍ୟ ଜୋରଦାର କରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା ଚାଲିଛି। ରାଜ୍ୟରେ କରୋନା ସଂକ୍ରମଣ ଲମ୍ବା ଡିଆଁ ମାରିଛି। ସଂକ୍ରମଣ ପ୍ରାୟ 2000 ମୁହାଁ ହୋଇଛି। ଏଭଳି ସ୍ଥିତିରେ ପଞ୍ଚାୟତ ନିର୍ବାଚନ କିଭଳି ହେବ ତାକୁ ନେଇକି ରାଜନୀତି। ନିର୍ବାଚନ ଘୁଞ୍ଚାଇବା ନିହାତି ଆବଶ୍ୟକ ବୋଲି କଂଗ୍ରେସ କହିଛି। ପୂର୍ବରୁ ପୌର ନିର୍ବାଚନ ମଧ୍ୟ ଘୁଞ୍ଚି ଆଜି ଯାଏଁ ହୋଇପାରିନଥିବା ବେଳେ ଏବେ ସ୍ଥିତି ଦେଖିଲେ ନିର୍ବାଚନ ଘୁଞ୍ଚାଇବା ଆବଶ୍ୟକ ବୋଲି ଦଳ କହିଛି। ବିଜେପିର କହିବା କଥା, ଗଣତନ୍ତ୍ର ପଦ୍ଧତିରେ ନିର୍ବାଚନ ହେବା ଉଚିତ। ରାଜ୍ୟରେ ଓମିକ୍ରନ୍ ବଢ଼ୁଛି, ଏହାକୁ ଦୃଷ୍ଟିରେ ରଖି ନିର୍ବାଚନ ଆୟୋଗ ଯେଉଁ ନିୟମାବଳୀକୁ ନେଇ ନିର୍ବାଚନ କରିବେ ଆମେ ମାନିବୁ ଏବଂ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବୁ। ଭର୍ଚୁଆଲ୍ ପ୍ରଚାର ମାଧ୍ୟମରେ କଟକଣା ମାନି ନିର୍ବାଚନ ହେଉ ବୋଲି ପଦ୍ମ ଦଳର ମତ। ତେବେ ନିର୍ବାଚନକୁ ନେଇ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଓ ନିର୍ବାଚନ କମିଶନ ଉପଯୁକ୍ତ ସମୟରେ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେବେ ବୋଲି ବିଜେଡି କହିଛି। କରୋନାର ପୂର୍ବ ପ୍ରଜାତିଠାରୁ ଓମିକ୍ରନ୍ ଅଧିକ ବେଗରେ ସଂକ୍ରମିତ କରୁଛି, ଯାହାର ପ୍ରମାଣ ଗତ 2 ଦିନରେ ସଂକ୍ରମିତଙ୍କ ସଂଖ୍ୟାକୁ ଦେଖିଲେ ଜଣାପଡ଼ୁଛି। ଏଭଳି ସ୍ଥିତିରେ ଆସନ୍ତା 10 ତାରିଖ ହେବାକୁ ଥିବାବେଳେ ସର୍ବଦଳୀୟ ବୈଠକ ହିଁ ନିର୍ବାଚନ ହେବ କି ନାହିଁ ତାହା ନିର୍ଦ୍ଧାରଣ କରିବ। ସେପଟେ ରାଜ୍ୟରେ ଊର୍ଦ୍ଧ୍ୱମୁଖୀ କରୋନା ସଂକ୍ରମଣ, 2000 ମୁହାଁ ହୋଇଛି ଦୈନିକ ସଂକ୍ରମଣ ସଂଖ୍ୟା। ଗତ 24 ଘଣ୍ଟାରେ ରାଜ୍ୟରୁ 1897 ନୂଆ ଆକ୍ରାନ୍ତ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଛନ୍ତି। ତେବେ ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କ୍ୱାରେଣ୍ଟାଇନ୍ରୁ 1106 ଥିବାବେଳେ ଲୋକାଲ୍ କଣ୍ଟାକ୍ଟ କେସ୍ ରହିଛି 791। ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ 18 ବର୍ଷରୁ କମ୍ ବୟସର 258 ଜଣ ସଂକ୍ରମିତ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଛନ୍ତି। ଖୋର୍ଦ୍ଧାରୁ ସର୍ବାଧିକ 669 ଓ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ରୁ 262 ପଜିଟିଭ୍ ବାହାରିଛନ୍ତି। ରାଜ୍ୟର 5ଟି ଜିଲ୍ଲାରେ ଦୈନିକ ସଂକ୍ରମଣ 3 ଅଙ୍କ ଛୁଇଁ ସାରିଲାଣି। ଖୋର୍ଦ୍ଧା, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼, ବାଲେଶ୍ୱର, କଟକ ଓ ସମ୍ବଲପୁରରେ ସଂକ୍ରମିତଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା 3 ଅଙ୍କ ଛୁଇଁଛି। ତେବେ ରାଜ୍ୟରେ ମୋଟ ସଂକ୍ରମିତଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା 10,59,773 ବୃଦ୍ଧି ପାଇଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ରାଜ୍ୟରେ ସକ୍ରିୟ ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା 5,739 ରହିଛି। ଆଗକୁ ଆହୁରି ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ିବ ବୋଲି କହି ଚେତାଇ ଦେଇଛି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ବିଭାଗ।
आईन विभाग पक्षर् यूनिफर्म पॉलिसी को नहीं अध्यादेश जारी हेबा जमीर किणाबिका नहीं उठी अनेक प्रश्न। जगन्नाथ महाप्रभु जमी किणाबिकार होना ही तो चंचकता, सेपटे जगन्नाथ जमीरे व्यवसाय चलाउथवा माफिया कब्जा को यह चलीजो ना तो यह आशंका सृष्टि होता बेले जमी माफिया जमी को हातेबा उद्यम आरंभ कर सेपटे साधारण लोकों पर केते टंकार किणाबिका हेबो ताहा अध्यादेश निर्धारण करणु साधारण लोकों किणाबिका टंकार परिमाण सरकार आग निर्धारण करने को दावी करछि। भिटामाटी सुरक्षा मंच व्यावसायिक क्षेत्र में 2003 मसीहा यूनिफर्म पॉलिसी लागू करने आवश्यक बोली परिचालना कमिटी सदस्य तेरे जिलापाल कहते केवल निर्दिष्ट परिमाण अर्थात 10 डिसेमिल घरबारी व्यक्ति फैसला से दिज्व जमी पटा। महाबाण बाघों पर राज्य में कलरापतरिया बाघों शिकार को नहीं बढ़ी चिंता, तेरे 8 वर्ष में 7 महाबाण बाघर शिकार होता बेले शिकारी नजर पड़ी एवं कलरापतरिया बाघों ऊपर। 2021 में केवल ओडिशार विभिन्न जिलार 24 कलरापतरिया बाघों मृत्यु होता नहीं जातीय व्याघ्र संरक्षण अधिकारी कार्यालय तथ्य देती। ए महाबाण बाघ सह कलरापतरिया बाघों संख्या वृद्धि करने चेष्टा आरंभ कर वन विभाग। जो अंचल बाघ अधिक मिलुंट से ही अंचल वन कर्मचारियों को दि जाए स्वतंत्र तालीम। कलरापतरिया बाघ उपर स्वतंत्र नजर रखा डीएफओ मानक निर्देश दि जाए। गोटेपे बाघ शिकार को नहीं वन विभाग चिंता बढ़ी बेले मयूरभंज पुणी जबत हो 2 कलरापतरिया बाघ छाल। मयूरभंज जिला बेतनटी अंचल में बाघ छाल डिल बेले दुईज अभियुक्त प्रसाद महांती और गोरा विंधाणी को गिरफ्त कर वन विभाग। आज हीराकुद जल भंडार पक्षी गणना 15 सेक्टर में 38 दल यह गणन में सामिल होते तेज प्रत्येक सेक्टर में पक्षी विशारदों 2-3 वन विभाग कर्मचारी रहेंगे। चलित वर्ष 17 जन पक्षी विशारद संबलपुर जिला बाहर आसुवा बेले 21 जन संबलपुर और बरगढ़ जिलार पक्षी विशारद रहेंगे। चलित वर्ष ओडिशा बॉर्डर लगी छत्तीसगढ़ सेक्टर 6 गणना होबर्ष 90 प्रजातिर पक्षी हीराकुद जल भंडार को आसापड़ पक्षी गणना 2 दिन हो सका 6 आरंभ हो संध्या 5 पर्यंत चलो। यह गणना कार्यक्रम 30 डंगा नियोजित हो सूचना देते हीराकुद वन्यप्राणी डीएफओ। केन्द्रीय प्रवर्तित योजनार अर्थ न मिलवाक नहीं अर्थ विभाग कटकणा जारी करने पर राज्य राजनीति तीव्र। राज्य में चली बहु केन्द्रीय प्रवर्तित योजना 60:40 आउ किछि योजनार अनुपात भिन्न रही किंतु केन्द्रीय योजनार भाग अर्थ राज्य को न मिलिबारो कौनसी विभाग राज्यर भाग अर्थ खर्च न करिबाकु अर्थ विभाग निर्देश देछि। एहाकु नै विरोधी कांग्रेस केन्द्र उपरे बर्षिछि। सेपटे बीजेडी केन्द्रीय अवहेलार कथा पुणि उठाइछि। एपरके केन्द्र लगातार एभळी कले मध्य राज्य सरकार निजे लोकंक पई योजना करि ओडिसावासीक साथिरे छिडा होइथिबा शासक दल कहिछि। बीजेपीर कहिबा कथा केन्द्रर मोदी सरकार लोकंक पखरे पाखापाखि 200 केन्द्रीय योजना व्यापक अर्थ राज्य गुड़ी को दिया जाउछि किंतु ओडिसारे केन्द्रीय योजना कार्यकारी करने क्षेत्र में सरकार विफल होता बेले खर्चर यूसी मध्य देई पारु नाहंती। जगतसिंहपुर जिला एरसमा ब्लॉक रो 3 पंचायत में प्रस्तावित जेएसडब्ल्यू कंपनी को विरोध करथबार 1 मास रो अधिक समय हला गांरे बंदी जीवन काटुछंती ढिंकिया गांर लोके। राति अथरे गांव भितर पशि लोकों को गिरफ्त करुछि पुलिस। पुलिस गांव को न पशिबा पई ग्रामवासी गांव सीमार बाउंश गेट निर्माण करते तेरे पुलिस एवं तीनोटी जाक गेट आरपटे तंबू पकाई छकी बसुची। गेट बाहर को गले मिथ्या केस्रे गिरफ कर छका पंजा भितर विरोधी शिविर में संयुक्त किसान मोर्चार एक 14 जनिया प्रतिनिधि दल जोग देते लोकों दुख दुर्दशा देखापर से आश्चर्य हो जाती। प्रतिनिधि दल कथा अनुसार ग्रामवासी गेट खोली प्रशासन को खोला चैलेंज बोस्कालीस पॉइंट निकट प्रशासन सहित 14 जनिया प्रतिनिधि दल आलोचना करे जिला प्रशासन को बल प्रयोग कर पान भरज भांगिबा एवं मिथ्या केस रे गिरफ्तारी को बंद करने आलोचना कर। महानदीर पानी को ट्रीटमेंट प्लांट जरिया घरे घरे पहुंचाइबार लक्ष्य हेबो पूरण। कटक सहर पर 24 घंटिया पानी जल जोगाण व्यवस्था लोकार्पण करिछंती मुख्यमंत्री।
पानी जल कार्यक्रम द्वारा कटक सहर सब परिवार 24 घंटिया पाइप पानी रो सुविधा पाई पारिछंती। एहा द्वारा सहर रो 1,40,000 परिवार रो 7,00,000 लोके उपकृत होइछंती। एथि पई 790 कोटी टंका खर्च करा जायछि। ए अवसर रे मुख्यमंत्री कहिछंती कटक सहित राज्य रो 60 सहर रो सब परिवार को 24 घंटिया पाइप पानी रो सुविधा दिया जायछि। खूब शीघ्र राज्य रो समस्त 114 टी सहर रे सब परिवार को 24 घंटिया पाइप पानी रो सुविधा जोगाइ दिया जिवो। मुख्यमंत्री कटक रो 2 जोन रे ड्रिंक फ्रॉम टैप कार्यक्रम रो उद्घाटन करबा सहित सारा सहर पई ड्रिंक फ्रॉम टैप कार्यक्रम पई भीति प्रस्तर स्थापन करथि। ओडिशा रे 483 टी मोबाइल टावर ओ 272 टी पोस्ट ऑफिस उद्घाटन नै केन्द्र रेल आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव घोषणा करिसेंति। भुवनेश्वर बीएसएनएल मुख्य कार्यालय रे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जरिया रे घोषणा पर स्थानीय नेतांक सह आलोचना करिसेंति। केन्द्र शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को वर्चुअल उपस्थित रे एही कार्यक्रम तबे 10 आकांक्षी जिला रे 3,933 गां रे 4G संयोगीकरण करिवे एही मोबाइल टावर। तबे भारत सरकार को असंयोगी को संयोगीकरण योजना रे आंध्रप्रदेश छत्तीसगढ़ झारखंड महाराष्ट्र ओडिशा रो 44 आकांक्षी जिला रो 7,287 गां को एही मोबाइल सेवा प्रदान करा जिवो। एथि पई केन्द्र निष्पत्ति नैथिबा बळे ओडिशा को मिलिछि 50% रु अधिक 4G मोबाइल टावर। यहां सह राज्य 11 टी माओ प्रभावित जिला रे खोलिब 272 टी नुआ डाकघर। आसंता मार्च 31, 2022 सुधा सबु डाकघर खुलिछिबो। बौद्ध जिला धलपुर इंडियन बैंक नारे अभियोग ग्राहकों अजनात जमा खातर टंका चलो झीओ बाहाघर लगी था बापा मृत्युर बीमा टंका टंका तो गायब है शेषे झीओर भी जीवन गला। कंधमाल जिला चकापदा थाना सगड़ साहिर बीरंची मल्लिक सड़क दुर्घटना मृत्यु पर परिवार को मिलता 1,49,837 टंका। ए टंका झीओ बिराजिनी को बाहाघर काम लगे धलपुर इंडियन बैंक रे ना रे जमा रखी परिवार लोके हेले ठीक समय रे टंका उठेबा को गला बेलू अकाउंट रे टंकाटे भी नाही। स्वामी सहित झीओ को हरैबा परे एबे टंका पई दौड़ी दौड़ी नयात हेलेनी विधवा नमिता। झीओ बिराजिनी मल्लिक को जमा खाता रे 1,49,837 टंका थिला। जमा खाता रो मे 30, 2016 रे 50,000 नवंबर 6, 2018 तारीख रे 8,000 टंका लके 7 थरो उठा जायछि टंका। भितरकनिका जातीय उद्यान नदी नाल सह राजनगर बनखंडर विभिन्न नदी नाल रे कुंभीरगणना आरंभ होई छी। चलित वर्ष कुंभीरगणना पई 22 टी दल गठन करा जायतला। प्रथम थर पई कुंभीरगणना समय रे गणनाकारी माने मोबाइल रे पॉलीगन एप सहाय्य नेबा पई प्रशिक्षण प्रदान करा जायछि। कनिका रेंज रो डांगमाळ ठारे एही प्रशिक्षण शिविर होईतला। विशिष्ट प्राणी विज्ञानी तथा कुंभीर विशारद सुधाकर कर भितरकनिका रे कुंभीर गणना रे शामिल कर्मचारी मानको प्रशिक्षण देथिले। डॉक्टर करंक सह एक प्रशिक्षण शिविर रे राजनगर बनखंड अधिकारी डॉक्टर पति भद्रक बनखंड अधिकारी अधीर कुमार बेहरा प्राणी विज्ञानी डॉक्टर शिवप्रसाद परिडा जोग देथिले। भितरकनिकार नदी नाल अभ्यंतरण अंचल सह राजनगर गहिरमता महाकालपड़ा रेंज रे कुंभीर गणना करा जायछि। बहु चर्चित कटक जिला महांगा नृतांग डबल मर्डर घटना मृतक बीजेपी नेता कुलमणि बराल और दिव्यसिंह बराल को प्रथम वार्षिक स्मृति उत्सव में वर्चुअल सामिल होते केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान अन्य नृतांग गांव में श्रद्धाजलि जनवाक राज्य बीजेपी टीम पहुंची यासे कुलमणि बराल का प्रतिमूर्ति उन्मोचित होता स्मृति सभा में जोगद कुलमणि और दिव्यसिंह बराल का परिवार को न्याय मिलनी लड़े जारी रही रहिबो बोली बीजेपी राज्य सभापति समीर महांती। शिलान्यास होबार मात्र घंटाए मध्ये फलक भांगिले दुर्बृत्त। पंचायत निर्वाचन पूर्वरु काकटपुर निर्वाचन मंडल विधायक तथा राज्य क्रीड़ा मंत्री तुषार कांति बेहरा निज निर्वाचन मंडल विभिन्न स्थान में प्रकल्प शिलान्यास करिछन्ति। 8,75,000 टंका व्यय अटकल कोणार्क कलेज ठारु मां भगवती पीठ पर्यंत रास्ता सौंदर्यकरण करने मंत्री दिन 4 समय शिलान्यास करते। शिलान्यास घंटाए पर किसी दुर्बृत्त फलकटी भांगी देखा मिली। कोरोनार नुआ वेरिएंट ओमिक्रॉन द्रुत गति में संक्रमण व्यापुवा नहीं राज्य सरकार कटकणा को कड़ाकड़ी भाव में पालन करने को निर्देश देते। आखिगार रखी बौद्ध जिला प्रशासन जिले में ओमिक्रॉन मुकाबला नहीं प्रयास आरंभ कर
जिल्लापालंको कार्यालय सम्मिलनी कक्ष में अनुष्ठित प्रस्तुति बैठक में समस्त विभागीय अधिकारी आलोचना करिछन्ति। विशेषकर सभा समिति मंदिर बणभोजी बस भली विभिन्न स्थान में मास्क चेकिंग करने को निर्देश दिया जाइछि। अन्यपटे स्थायी और अस्थायी स्वास्थ्य केन्द्र में समस्त प्रकार सुविधा उपलब्ध करने को परामर्श देइछन्ति जिल्लापाल। आज जिले में कोरोना कटकणा कड़ाकड़ी प्रशासन पक्ष कहुछि। पांच राज्य निर्वाचन आज होइपारे तारीख घोषणा। उत्तर प्रदेश में 6-8, मणिपुर में 2 पर्यायर होइपारे विधानसभा निर्वाचन। अन्य तीनोटी राज्य में गोटे लेखाएं पर्यायर निर्वाचन होबार नहीं संभावना रही। सेपटे कोरोना काल में निर्वाचन को नहीं लागू होइपारे कटकणा। चलित वर्ष उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, मणिपुर और गोवा में निर्वाचन पर समस्त प्रस्तुति जारी रही। विश्वर एक नंबर टेनिस खेलाड़ी नोवाक जोकोविक बढ़ला अड़ुआ। ऑस्ट्रेलिया ओपनर भाग ने जाते हैं प्रवेश अनुमति मिलना दीर्घ घंटा बसाई रखा सह शेष एयरपोर्ट अधिकारी वीजा को रद्द कर दी। वीजा रद्द होोकोविक ऑस्ट्रेलिया को विदा होगा पड़े। तेज ऑस्ट्रेलिया अधिकारियों एपरी वीजा रद्द निष्पत्ति को जोकोविक कोर्ट में चैलेंज कर ऑस्ट्रेलिया सरकार निज देश में प्रवेश टीकाकरण बाध्यतामूलक करोकोविक पहुंचा निजर टीकाकरण स्टाटस देखा कहला से यह सर्वसम्मुखे प्रदर्शन करमिग्रेसन अटक केन्द्र को निर्देश दीर्घ घंटा बसी रही सर्बिया खेला विजा को शेष अधिकारी रद्द कर दी। जोकोविक मेडिकल प्रोटोकल सामना पड़े ना ऑस्ट्रेलिया सरकार पूर्व से इनस्टाग्राम दावी कर। उत्तर भारतर विभिन्न स्थान में बरफपात जारी। प्रबल तुषारपात जो बद्रीनाथ धाम में 3-4 फुट उच्चतर बरफ जमी देखा मिली। तप्तकुंड आरंभ कर मंदिर परिसर सबुठ धला चादर बिछाइवा भाई देखा मिली। सुरक्षाकर्मी और पुलिस मंदिर आखपाखे बरफ सफा कर रास्ता करुवा देखा मिली। से जम्मू काश्मीर प्रबल तुषारपात और वर्षा हेतु जम्मू काश्मीर श्रीनगर राजपथ बंद हो तुषारपात जो काश्मीरवासी जनजीवन अस्तव्यस्त हो पड़ी। एपरिक विमान चलाचल विलंब हो गजपति जिला आर उदयगिरी ब्लक पुरुणा पाणी पंचायत रही बादपुर और कोदाड़वाड़ दुई आदिवासी गांव गांव को जीवा घोड़ाहाड़ नदी पार हो पड़े। यह रास्ता दे दुई गांव समेत गंजाम जिलार सातखंड ग्रामवासी जावास करती है। गंजाम जिलार घोड़ाहाड़ नदीबंधर अंश विशेष यही भरा नई पार हो पड़ी। नदी में पार होगा बेले बहु लोगों धन जीवन हानि होता है। अन्यपटे नदी में कुंभीर विचरण करुवा जो लोके जावासवे भय देखु करुछंती। तेबे नदी उपरे पोल निर्माण पर स्थानीय सरपंच आरंभ कर जिलापाल और मंत्री को गुहारी करिछंती ग्रामवासी किंतु केही भी यहा को कर्णपात करुनाहंती। फळरे प्रति वर्ष दुई ग्रामवासी मिलित भाव में निज उद्यम काठ पोल निर्माण करुथवा कहिछंती। आगामी पंचायत निर्वाचन में वोट बर्जन करने को चेतावनी देइछंती ग्रामवासी। दीर्घ 12 वर्ष पर घर को फेरला पुओ, घर को फेरला खुशी, गां सारा खुशी माहौल। जाजपुर कोरेई ब्लॉक कंतोर पंचायत पोड़ा तेतुली गांव मदन खटुआ दीर्घ 12 वर्ष तले निखोज हो जाते एवं से घर को फेरी। 12 वर्ष तले बोलबम जाई निखोज हो जाते मदन। एत दिन पर पुओ घर को फेर पर गांव खेली जा खुशी लहरी। मदन निखोज होगा पर कौन पता मिल ना पर लोके राज्य और राज्य बाहर खोजाखोजी कर विफल होते। किदिन ते स्थानीय अंचल किसी सत्संग प्रेमी पश्चिमबंग बांकुड़ा अंचल जाठे मदन सहित भेट होता। कोरे ब्लक पूर्वतन अध्यक्ष और जिला प्रशासन सहयोग नहीं बांकुड़ उद्धार कर घर पहुंचा पर मदन को संबर्धित कर ग्रामवासी। मलकानगिरी हेउछि एक कृषिबहुल जिला। जिलार अनेक चाषी कम पाठ होइतबार अनेक योजना संबंध में जानिपारती ना। गत किछि वर्ष हेब प्रधानमंत्री द्वारा घोषित होइतबा किसान योजना द्वारा जिलार किछि चाषी उपकृत होइछन्ति। हेले गत वर्ष अपेक्षा चलित वर्ष अधिक चाषी एहि योजनार सुफल पाइबे। सहायता अर्थ पाई गत वर्ष चाषी माने अधिक चाष करि अधिक फसल उत्पादन करथिले। चलित वर्ष मध्ये ए अर्थ पाइले चाष कार्य भल हेबा सह भल रोजगार हेबो बोली आशा करिछन्ति चाषी कुल। जाजपुर अबकारी विभाग पक्षर चढ़ऊ कर नकली विदेशी मद जबत कर बरी थाना बालीपाटना गोलकुंड अंचल में अबकारी विभाग चढ़ऊ कर 5 पेटी 160 बोतल नकली विदेशी मद को जबत कर अबकारी विभाग पक्षर चढ़ाऊ मनोरंजन दास
और रमाकांत दास को गिरफ्त करी कोर्ट चालान करा जायछि। एने अधिक तदंत जारी रखी अबकारी विभाग। जाजपुर ब्लॉक चैनपुर पंचायत अंतर्गत तेंतुलीमाळ गांव में रहुथबा असहाय कलाकार दीपक नायक को सहायता सहायतार हाथ बढ़ाई स्वेच्छासेवी संगठन चिन्मय फाउंडेशन। दीपक नायक दीर्घ दिन है किडनी रोग में आक्रांत थे एवं चिकित्सा अर्थ साजिश बाधक तेज यार सूचना पाई सहायतार हाथ बढ़ाई फाउंडेशन कर्मकर्ता। समय शेष।